uses its heavy roller to flatten hot asphalt. ओहो, ये तो एक रोलर है। ओह नो। चलो बच्चों, हमें इसे बनाना होगा, इसके फ्रेम जोड़ कर। आइए दोस्तों, इसे असेंबल करते हैं। ये इसका व्हील यहाँ पे लगा दिया। ये कहाँ लगेगा? ये यहाँ लगा दिया। और एग्जॉस्ट पाइप, ये तो नहीं होगा। कौन सा लगाऊं? फ्रेम लगेगा क्या? Engine and steering console. Yes, इंजन। Cabin and chair. चलिए, केबिन भी लग गया। एग्जॉस्ट लगाते हैं। अब बारी है इसकी रोलर। नो, ये तो नहीं होगी। आइए फ्रेम ऐड करके देखते हैं। वाह, ये तो हो गया। और फाइनली इसे भी ऐड करते हैं। वाह, you got it. चलिए अब इसको चला कर देखते हैं। वाह, बहुत ही प्यारा चल रहा है तो। वाह, ऑसम। अरे ये क्या? यहाँ तो एक गड्ढा है, हमें इसे रिपेयर करना होगा। आइए। अरे वाह, और एक और सा ट्रक आ गया है यहाँ पे। वाह, चलिए बच्चों, आगे देखते हैं। अरे वाह, कितना प्यारा घर है ये तो। अरे यहाँ पे भी एक गड्ढा है। आइए इस गड्ढे को भरते हैं। वाह वाह, चलो। वाह, ये सब क्या चीज का है? ये कौन सा शॉप है? बहुत ही प्यारा है। अरे नो, फिर से गड्ढा आ गया। आइए इसे भी रिपेयर करते हैं। और फिर से आ गया एक ट्रक। अरे वाह, चलिए ये तो हो गया। चलो आगे तो रेनबो हाउस है। वाह, कितना प्यारा है ये तो। चलो फिर से एक गड्ढा। चलिए इसे भी रिपेयर करते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। फिर से वाह, हो गया रिपेयर। बहुत बढ़िया, ये तो बहुत अच्छे से काम कर रहा है। अरे फिर से है। इस गड्ढे को रिपेयर करते हुए चलिए